जो हमारे साथी कवि लोग हैं, मैं उनको भी सादर नमस्कार करता हूं और श्रोताओं को भी मैं धन्यवाद देता हूं और सादर नमस्कार करता हूं कि आप सब यहां आए हैं और कविता सुन रहे हैं। कवियों के दिन वैसे भी बाजार में लगे हुए हैं और आप आए हैं यहाँ पे सुन रहे हैं, तो बड़ी अच्छी बात है। अच्छा, मैं अपने बारे में पहले तो सर को धन्यवाद दूँ कि आपने बंकू से परिचय कराया मेरा, ये इसके लिए मैं बहुत प्रसन्न हूँ सर, क्योंकि मैं स्वयं को कवि नहीं मानता। मतलब कविता लिखते लिखते मैंने जाना कि यार मैं कविता नहीं लिख पाता, तो कुछ कविताएं मैंने लिखी हैं जरूर और मैं आपके सामने रखता हूं, तो बहुत समय नहीं लूँगा, एक ही दो कविता सुनाऊंगा। शुरुआत करता हूं एक छोटी सी कविता से। तो कविता का शीर्षक है कुछ तो कहो नदी। नदियों के ऊपर कविता लिखी है मैंने कुछ, उसमें से एक कविता है। तो कविता कुछ यूं है कि नदी चुप है, नदी चुप है एकदम चुप, नदी चुप है एकदम चुप, देखते सहते हुए प्रलय को। नदी चुप है एकदम चुप, आंसू और पानी को एक करते हुए। नदी चुप है एकदम चुप, आंसू और पानी को एक करते हुए। नदी चुप एकदम चुप, जैसे ममता में डूबी मां। नदी चुप है एकदम चुप, स्तब्ध खड़ा मैं निहारते हुए, फूट पड़ा हृदय से कुछ तो कहो नदी, कुछ तो कहो नदी। तो ये धन्यवाद। ये एक कविता थी। दूसरी कविता और नदी पे है और ये आखिरी कविता, फिर मैं विराम दूंगा अपनी वाणी को। ज़्यादा मैं आप लोगों को बोर नहीं करना चाहता। अगली कविता है नदियां पी जाती हैं। नदियां पी जाती हैं साबुन और तेल, नदियां पी जाती हैं साबुन और तेल, पी जाती हैं घरों से निकले मैल, पी जाती हैं घरों से निकले मैल, पी जाती हैं मल मूत्र वीर्य और रज को। पी जाती हैं मल मूत्र वीर्य और रज को। नदियां पी जाती हैं खाड़ी देशों से आया हुआ पानी, नदियां पी जाती हैं खाड़ी देशों से आया हुआ पानी, पी जाती हैं फैक्ट्रियों से निकले रक्त को, जिसकी एक एक बूंद बन गई रक्त बीज, जिसकी एक एक बूंद बन गई रक्त बीज। बन गई काली का कटोरा, बन गई काली का कटोरा। कौन? नदी के बारे में बात हो रही है ना। तो बन गई काली का कटोरा, जो पी गया बूंद बूंद कर रक्त बीज को। और नदियां पी जाती हैं तुम्हारी हवस को। और नदियां पी जाती हैं तुम्हारी हवस को भी। नदियों को कहा मां, नदियों को कहा मां, बना लिया रखैल। नदियों को कहा मां, बना लिया रखैल, कर दिया सभ्यता की सारी पराकाष्ठाओं का हनन, कर दिया सभ्यता की सारी पराकाष्ठाओं का हनन। किया छल, किया छल, इस तरह पी जाती हैं तुम्हारे छल को। जैसे पी गए शिव सागर मंथन से निकले विष को ही नहीं, जैसे पी गए शिव सागर मंथन से निकले विष को ही नहीं, सुरों और असुरों के मंथन से निकले अहम को भी। जैसे पी गए शिव सागर मंथन से निकले विष को ही नहीं, सुरों और असुरों के मंथन से निकले अहम को भी। नदियां पी जाती हैं तुम्हारे सारे कष्ट, पी जाती हैं तुम्हारे सारे पाप, तुम्हारे दुख, तुम्हारे सब पापों को पी जाने के बाद भी, तुम्हारे सब पापों को पी जाने के बाद भी नदियां साथ रहती। तुम्हारे सब पापों को पी जाने के बाद भी नदियां साथ रहती हैं मृत्यु तक, मृत्यु तक, और पी जाती हैं तुम्हारी राख भी। जैसे मां ने तुम्हें अंकवार में भरकर किया हो प्रेम,
जैसे माँ ने तुम्हें अंकवार में भरकर किया हो प्रेम और क्षमा कर दिए हो तुम्हारे सभी अपराध, और क्षमा कर दिए हो तुम्हारे सभी अपराध, स्वयं का अस्तित्व विलीन कर प्राप्त कर ली हो अमरता, स्वयं का अस्तित्व विलीन कर प्राप्त कर ली हो अमरता। नदियां अमर होती हैं, नदियां अमर होती हैं, सूख जाने के बाद भी उनका पानी रगों में दौड़ता रहता है, सूख जाने के बाद भी उनका पानी रगों में दौड़ता रहता है। खून बनकर कल्पों तक मानव सभ्यता में रिश्ता रहता है अमृत बनकर, जैसे धमनियों में दौड़ती है आज भी सरस्वती, जैसे धमनियों में दौड़ती है आज भी सरस्वती। विलुप्त होने के हजारों साल बाद भी गंगा यमुना के बीच में है कहीं, विलुप्त नहीं वरन अदृश्य, विलुप्त नहीं वरन अदृश्य, बिना सरस्वती के नहीं होती पूरी त्रिवेणी। गंगा यमुना सरस्वती, गंगा यमुना सरस्वती।